द मिनी वीडियो। आज मैं करने वाली हूँ अनबॉक्सिंग ऑफ माय योगा मैट। ये रहा वो न्यू मेरा योगा मैट। ये ब्लू कलर का है, मुझे मेरा फेवरेट कलर भी ब्लू कलर है। वैसे ब्लैक मिल रहा है तो मुझे ब्लैक ज़्यादा अच्छा लगा। ब्लैक बहुत हार्ड जैसे बहुत सॉफ्ट है, वाला बहुत सॉफ्ट है, वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड था। सो मेरा पुराना वाला मतलब मेरी दीदी का है वो था वो, तो उनका ये बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था, बहुत गंदा लग रहा था। ये चूहे ने कुतर भी दिया था और धुलने पे भी क्लीन नहीं हुआ था। तो ये अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ मैं न्यू योगा मैट की। ये है मेरा न्यू योगा मैट। इस पे लिखा है योगा, फिर यहाँ पे पता नहीं किस लैंग्वेज में, यहाँ पे लिखा है योगा, फिर कुछ लैंग्वेज में लिखा हुआ है, फिर यहाँ पे लिखा हुआ है इको फ्रेंडली योगा मैट मेड इन चाइना।